अस्सलाम वालेकुम। और इतनी सलाम। एक्साइटमेंट में आने से पहले पहुंच गई आज तुम। हाँ, तुम्हें टाइमिंग का आइडिया हो गया है ना असल में। हो सही। ये सनान है। हाय, आई एम सानान। इतनी ओवर एक्टिंग करने की जरूरत नहीं है, ये अभी शूटिंग नहीं स्टार्ट हुई। ओ सॉरी, वो मैं भूल गया था, ये OCLP है, यहाँ पे लोगों को जज नहीं किया जाता। काफी दिनों से एक्ट कर रहा था ना, तो इसलिए हो गया। असल उस दिन हम गए नहीं थे उसकी मार्स की फर्स्ट सेल में, हाँ ये यहाँ वहाँ मुझे मिला था। आपको तो सर जल्दी जाना पड़ गया था, तो ये वहाँ वी लॉगिंग कर रहा था। मुझे तो पता ही नहीं था हमारे PBW सेशन इतने गौर से देखे जा रहे हैं। उसने मुझे पहचान लिया कि मैं को होस्ट हूँ यहाँ पे। तो मेरे पीछे ही पड़ गया ना कि मुझे लेके चले, मुझे जाना है, मुझे जाना है, प्लीज़ मुझे ले जाए। फिर मुझे लाना पड़ा ना। चलो कोई नहीं, देख लेते हैं ना, सेशन स्टार्ट करते हैं फिर। हाँ, पीस एंड ब्लेसिंग्स एवरीवन। This is me, Saira Iqbal Khan, and my co-host, Maria Sarfaraz. I'm doing great. Tell me, how are you doing? And today, the good thing is that another member from the Gen Zers alien community from the Mars have joined us today in today's session. So meet Sanan. Sanan, how are you? I'm good. That's great. So today, as you know, is this last episode of this entire series of you know, personal brand workshop. And today we will be discussing about the very next section, which is... I know. Okay, that's great. That is purpose. Why am I here? Absolutely right. So today we will be discussing about the purpose. As I told you earlier, purpose is basically, you know, the bigger picture. You know, that is your internal vision, that how do you see yourself in the next 5 or 10 years. And when you combine your values, engage your passion, then you take on purpose actions and you hit the destination where you want to be. Excuse me, aap mere getup ke bare mein kuch nahi kahengi? What do you mean? मतलब मैंने ड्रेस अप किया ऐसे ताकि मुझे सोसाइटी के लोग एक्सेप्ट तो करें यहाँ पे। No, I want. क्यों? इसकी दफा तो आपने कहा था कि मारी ऐसे ना ड्रेस अप किया करो, ऐसे ना किया करो। मेरी दफा क्या हुआ? Well, मैंने इनको बोला था, समझाया था, but that was in a certain context, you know. कौन से कॉन्टेक्स्ट में? Well, context ये था, as she told me that, as we all know, we are over here on Mars, you know, a group of human. And we are over here for, you know, vacations and exploration. So she told me that she's been associated with a group of Gen Zers, you know, that, you know, who have come up with a cool idea ke, you know, hum ek certain way mein, alien way mein hum, you know, apni vacations guzarte hain pure aur hum usi get up mein rehte hain, just to look cool and just to stand out of the crowd and just to be accepted by that group. Oh, I got it. Lekin agar Mars ya Halloween pe koi theme based party chal rahi ho aur hum usme agar dress up karke chale jaye, तो इसमें कोई बुरी बात है? नहीं नहीं, there is nothing bad about it. In fact, हमारी ये discussion भी हो चुकी है. We were discussing behind the camera in the previous episode, and I told her that, you know, if there is some, you know, theme based activity going on, like कुछ पेंडू parties भी होती हैं, where you have to dress up like a pendu or, you know, like Halloween or, you know, something like that. Rather, it's better and it's recommended, you know, to go over there well prepared and dress up according to the theme. तब आप ज़्यादा fun कर सकते हो, you can enjoy more, you can, you know, make more memories. Lekin, you know, if somebody is forcing you, you know, as she told that she was not comfortable, you know, while pursuing this entire look for such a long time. So she told me very straight that, you know, I am just faking my persona and I'm not comfortable in my skin. So that was the point I advised her, okay, you know, mat karo aise, just be yourself. And this is, you know, this is not what you actually need to do just to stand out of the crowd. And actually, I'm very happy that you have raised this question over here, because this is exactly what we are discussing today about being on purpose. Well, we all want to be, you know, accepted for being fully and authentically ourselves. And when we are our true version of ourselves and, you know, we know how to use the gifts and strengths, we can create a very satisfying life that can create an impact not only in our life, but also in the life of the others who matter to us a lot. And that is basically the culmination of being on purpose. Oh, I see. So what is the purpose? What if the purpose is, agar main social media sensation banna chahta hun to? There is nothing wrong in being, you know, social media sensation, until and unless you have that mental and emotional maturity which is required to be a social media sensation. What? Kya matlab aapka? Aapko lagta hai ki ek acha YouTuber, blogger, टिकटॉकर बनने के लिए इमोशनल मैच्योरिटी की जरूरत होती है? मुझे तो ये लगता था कि कॉन्फिडेंट होना चाहिए, कूल होना चाहिए। That's it. And this is how you will emerge as a rock star. और आप बहुत सारे पैसे कमा लेंगे, आपको ये लगता है?
मुझे तो यही लगता था कि हम बहुत सारे पैसे कमा लेंगे, रॉकस्टार बन जाऊंगा अगर मैं कूल हूँ। और वेल जो आपने जवाब दिया उसमें ऑलरेडी जवाब मौजूद है। क्या जवाब दिया मैंने? आप मुझे ये बताएं कि एक अच्छा व्लॉगर, यूट्यूबर, टिकटॉकर होने के लिए एक इंसान को असल में होना क्या चाहिए? आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू यार। एब्सोल्युटली राइट। सो यू नो यू हैव टू बी फर्स्ट सुपर सेल्फ ऑब्सेस्ड, एंड व्हेन यू गेट सुपर सेल्फ ऑब्सेस्ड यू स्टार्ट कंसिडरिंग योर सेल्फ एज एन आइलैंड, यू नो, विद अ रॉक स्टार ईगो। और वो रॉक स्टार ईगो कहाँ से आती है? बिकॉज यू गेट इन टू द लाइमलाइट। अगर आपका कॉन्टेंट इतना एनरिच होता है कि वो आपको फेमस करते हैं, एंड वेन यू गेट इन टू द लाइमलाइट यू गेट यूज टू ऑफ बींग फेमस, और आप फेम के आदी हो जाते हो। और जब ऐसा टाइम लाइफ में आता है कि आपको यू नो कोई फेम नहीं मिल रहा है एंड यू आर नो मोर सोशल मीडिया सेंसेशन, यू नो दिस इज वेयर यू एक्चुअली नोज डाइव और आप डिप्रेशन में चले जाते हो, राइट? और कुछ लोगों को तो सॉरी टू से इतनी भी इमोशनल और मेंटल मेच्योरिटी नहीं होती उन लोगों के पास कि वो फेम को हैंडल कर सके। एंड दैट्स द ओनली रीजन। अब जो ट्रेंड आप देख रहे हैं व्लॉगर्स का, यूट्यूबर्स का, टिकटॉकर्स का, दे हैव स्टार्टेड कोलैबोरेटिंग विद ईच अदर। देयर इज नो मोर सच कॉम्पिटिशन, रादर देयर इज कॉम्पिटिशन। तो यू नो अगर आपको लगता है आप इतने थिक हेडेड, इतने स्ट्रांग और इतने मेंटल और इतने इमोशनली मेच्योर हैं कि अगर आप लाइमलाइट में नहीं रहते और फेम आपके से चला जाता है, यू नो, एंड स्टिल यू कैन मैनेज, यू कैन सस्टेन, एंड यू नो दैट्स अप टू यू। आप उसको 24/7 एक करियर बना सकते हैं। आई हैव नो, यू नो, आई हैव नो कंफ्यूजन और आई हैव नो ऑब्जेक्शंस टू दैट। ओके, दैट मीन्स कि जो अगर मैं अपना प्रोफेशन भी परस्यू कर रही हूँ, साथ साथ में मैं अपना यूट्यूब चैनल भी चला रही हूँ, यानी कि अपना प्रोफेशन और पैशन साथ लेकर चल रही हूँ, तो दैट मीन्स जो आपने पॉसिबल फैक्टर्स बोले हैं वो मुझे अफेक्ट नहीं करेंगे। ओह, थैंक्स फॉर ब्रिंगिंग द क्लैरिटी। ओके गाइस, तो अब हम खेलने जा रहे हैं एक गेम जिसका नाम है विजुअलाइजेशन एक्टिविटी। इट्स अ विजुअलाइजेशन एक्सपीरियंस, और ये इसलिए किया जा रहा है बिकॉज टुडे वी आर डिस्कसिंग बीइंग ऑन पर्पस। और उसके लिए ये एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें यू गाइज विल बी यू नो आस्क टू विजुअलाइज द फ्यूचर एंड यू नो द एक्सपीरियंसेस एंड यू नो द इम्पैक्ट दोज एक्सपीरियंसेस वुड बी हैविंग इन योर लाइफ एंड दोज अराउंड यू। तो हम ये चीज़ करेंगे, एंड फॉर दोज हु हैव नॉट बीन यू नो अ पार्ट और हु हैव नॉट प्लेड और बीइंग अ पार्ट ऑफ सच काइंड ऑफ एक्टिविटी व्हिच इज कॉल्ड गाइडेड विजुअलाइजेशन एक्टिविटी, तो उनके लिए और आप लोगों के लिए भी है कि इट विल बी क्वाइट ऑकवर्ड एट फर्स्ट, बट यू नो डोंट बी स्केयर्ड ऑफ इट। लेकिन रिकमेंडेड यही है कि यू नो अगर आप लोग फर्स्ट एक्सपीरियंस में इसको इतने अच्छे से नहीं विजुअलाइज कर पाते तो यू कैन डू इट एट अ लेटर स्टेज। आप कुछ अर्से बाद इसको भी कर सकते हैं एट अ साइलेंट प्लेस, एट अ क्वाइट प्लेस, जहाँ पर आप आराम से बैठकर 20 मिनट्स के लिए इस तमाम सिनेरियो को, जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इसमें, उसको आप विजुअलाइज करें, सोचें। और रिकमेंडेड ये भी है कि आप अपने किसी करीबी दोस्त से या अपने अकाउंटेबिलिटी पार्टनर से, जैसे कि मारिया की मैं अकाउंटेबिलिटी पार्टनर हूँ, आई डोंट नो व्हाट्स अ नाम, तो हम ये एक्टिविटी अब करने जा रहे हैं और अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। तो आर यू रेडी? तैयार हैं। दैट्स ग्रेट। एंड व्हाट अबाउट यू सनान? व्हाट? स्टार्ट करें एक्टिविटी? हाँ करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ओके दैट्स ग्रेट। सो लेट्स स्टार्ट द एक्टिविटी। सो बिफोर स्टार्टिंग द एक्टिविटी बोथ ऑफ यू आर रिक्वेस्टेड टू यू नो क्लोज योर आईज एंड जस्ट स्टार्ट यू नो योर जर्नी ऑफ दिस विजुअलाइजेशन प्रोसेस। सो वी हैव कपल ऑफ क्वेश्चंस दैट वी विल बी आस्किंग टू बोथ ऑफ यू और टू द रेस्ट ऑफ द ऑडियंस इफ यू वांट टू एक्सपीरियंस इट। सो कांग्रेचुलेशंस, you have graduated and have really begun establishing a life for yourself. You're requested to imagine this activity for next 5 seconds. In the mail today, you received the invitation to your university reunion. A lot has happened since you last saw some of your classmates. Please pause for next 5 seconds. You stop to reflect on the many changes that have occurred over the past 10 years. You are mentally and emotionally preparing yourself for the conversations you will have with your classmates and friends. You are eager to share your achievements that gave you the greatest sense of accomplishment. You are eager to share what you are doing now and what you hope to do
in the next 5 years? Pause for 5 seconds. You're thinking about your first full-time job or career out of university. Were you ready? Pause for 10 seconds. Perhaps you are in a committed relationship, married, family, or maybe you are considering the possibilities. What are you looking forward to sharing about your life? Pause for 15 seconds. What have you learned from negotiating and navigating life, work, and the world? Pause for 15 seconds. What are you doing now? Pause for 10 seconds. Who is in your life? Pause for 10 seconds. What impact are you having on those around you? Pause for 15 seconds. What is next for you that will create the impact you hope to have on your work, life, and world? Pause for 15 seconds. Bas. मेरे से नहीं हो सकता, मेरे से नहीं हो सकता। थैंक यू फॉर ओपनिंग माय आईज यार। मुझे तो लगा था मैं आप लोगों को आके तंग करूंगा, क्रीपी क्वेश्चंस पूछूंगा, आप लोग इरिटेट होंगे, लेकिन तो मेरी बैंड बज गई यार। ये पार्ट कटर हो सकता है? हो सकता है? You take it easy, man. Just sit down. Have a seat. Take it easy. It's okay, it happens. इसीलिए तो हम लोगों ने ये पर्सनल ब्रांडिंग वर्कशॉप एक्सक्लूसिवली आप लोगों के लिए किया है, ताकि आप लोग एक सेल्फ एक्सप्लोरेशन जर्नी से गुजरें. यू कैन गेट टू नो योरसेल्फ बेटर एंड यू कैन नो दैट व्हाट आर योर वैल्यूज, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, कौन से ऐसे एरियाज हैं जिसमें आपको इम्प्रूवमेंट की जरूरत है. और आज आप लोग प्लान कर सके ऑन द थीम ऑफ बिगिन विद द एंड इन माइंड, कि आज से 4, 5 या 10 साल के बाद वेयर डू यू सी योरसेल्फ, और क्या इम्पैक्ट आप लोग क्रिएट कर पाएंगे अपनी लाइफ में एंड दोज अराउंड यू मैटर टू योर लॉट. सो व्हेन यू विल बी इंटीग्रेटिंग योर स्ट्रेंथ्स, योर वैल्यूज, योर पैशन, यू विल बी कमिंग आउट एज अ ब्रांड, यू नो, टू होम नोबडी कैन से नो, एंड दैट विल बी अ काइंड ऑफ पावर हाउस ऑफ इनोवेशन, क्रिएटिविटी एंड एंथुसियाज्म, एंड यू विल बी एबल टू मेक एन इम्पैक्ट. सो बिल्ड योर ब्रांड एंड मेक एन इम्पैक्ट. सो वी वेंट थ्रू लॉट ऑफ सेक्शंस ड्यूरिंग दिस एंटायर जर्नी, जहाँ पे हमने strengths को, values को, it is improvement को, passion को, purpose को discuss किया. So this was our conclusive last episode. मैं इसे sum up करूँ? Yeah, sure, go ahead. Okay, so I was also filling this workbook और इससे मुझे अब ये पता चल गया है कि मैं अपना personal brand statement इसे extract कर सकती हूँ, जो कि मैं अपने इस CV में भी use कर सकती हूँ. उसके अलावा मैं LinkedIn profile पे भी उसे use कर सकती हूँ, एज वेल एज मैं इंटरव्यू में अपना इंट्रोडक्शन उसके थ्रू एक्सट्रैक्ट कर सकती हूँ. सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि मैं कॉन्फ्रेंसेज और जो नेटवर्किंग फोरम्स हैं उसमें अपना 30-second एलिवेटेड पिच भी बना सकती हूँ. एब्सोल्युटली, यू आर इन डॉट. ओह सॉरी, मुझे तो अब पता चला यार, मैं जरा डिस्ट्रैक्ट हो गया था, ऑफ ट्रैक हो गया था. मुझे लगा था मैं इधर आऊंगा, आप लोगों को डिस्ट्रैक्ट करूंगा, क्रीपी क्वेश्चंस पूछूंगा, लेकिन मैं उस दिन एक सोशल मीडिया पे, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि डोंट ट्रीट योरसेल्फ लाइक अ प्रोडक्ट और अ ब्रांड, यू आर मोर देन दैट, सो डोंट लिसन टू सच क्रैप. एब्सोल्युटली राइट, वी आर नॉट जस्ट अ ब्रांड, वी आर मोर देन दैट. और इवन मारियन मी हैव बीन डिस्कसिंग दिस थिंग, यू नो दैट वी नीड्स टू बी अ बेटर वर्जन ऑफ आवरसेल्व्स, एंड हाउ वी कैन बी अ बेटर वर्जन ऑफ आवरसेल्व्स ओनली व्हेन वी नो आवरसेल्व्स. जब हमें अपने बारे में पता ही नहीं है कि हम कौन हैं, हु वी आर, व्हाट वी डू एंड हाउ वी डू इट, देन हाउ वी कैन बी अ बेटर वर्जन ऑफ आवरसेल्व्स. एंड नॉट ओनली दिस, वी हैव बीन प्रमोटिंग दिस कॉन्सेप्ट एज वेल, दैट once you have known your brand, you know who you are and aap ki attributes kya hain, then you need to keep on expanding and improving your brand and to make it more effective and more impactful, because only through this thing, you know, you will be able to create an impact in the world. aur main aap logon ko ye bhi advise karungi ki it's not that ki aap logon ko jo workbook diya hai wo aap logon ne ek dafa fill kar liya and done with it. No, aap logon ne, say if you have
you know, completed this workbook after the end of first semester. You need to repeat this activity after the end of every semester till such time you graduate. Or agar graduation ke baad bhi, work life mein bhi, apne career mein bhi, if you still want to, you know, pursue this activity, it will be a very healthy activity because you will keep on emerging and evolving and you will get to know that what areas you need to improve to cope up with the, you know, emerging scenario of IR 4.0. So I hope that it was a very, very powerful and very, you know, great experiential learning for all of you through the self-exploration journey. Or aapke liye aur bahut sari cheeze aa rahi hain, but before that, I will say that, you know, like and, you know, as well as subscribe our channel and, you know, keep on sharing the videos with rest of the students and the youth for their betterment and, you know, to, you know, as a gesture of giving back to the society as well. So stay tuned in, a lot more is coming. Good luck and rock the world.